अमेरिका और इसराइल ने मिलकर इस साल के अवाइल में ईरान में अलकायदा के एक सीनियर कर्कन को खोज लगाने और हलाक करने के लिए मिलकर काम किया था दो इतिहादी ममाल की जानब से एक हिम्मत भरे इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया गया था जब ट्रंप इंतजामिया तहरान पर दबाव बढ़ा रही थी चार मौजूदा और सबक अमरीकी अहदेदारों ने बताया कि वह अबू महमूद अल मिसरी अलकायदा का नंबर दो अगस्त में ईरानी दारालकूमत में मारा गया था अमरीकी हाम ने इसराइलियों को इंटेलिजेंस फराहम किया जिसमें उन्होंने अलमिश्री का ठिकाना और उसका नया नाम जो वो उस वक्त इस्तेमाल कर रहा था बताया जबकि इसराइल एजेंटों ने यह वाक़ को अंजाम दिया दो एहलकारों के मुताबिक दो दीगर अहदेदारों ने अलमिसरी के मारे जाने की तस्दीक की है लेकिन वो कुछ तफसील फराहम नहीं कर सके अलमिश्री को सात अगस्त को नैरोबी और दार में अमरीकी सफारत खानों पर उन्नीस सौ अंठानवे में होने वाले बंद धमाकों की बरसी के मौके पर सात अगस्त को तेहरान के एक गली में फायरिंग करके हलाक कर दिया गया था ख्याल किया जाता है कि अल मिसरी ने बड़े पैमाने पर इन हमलों की मनसूबा बंदी में हिस्सा लिया था और वो एफबीआई के जरिए दहशतगर्दी के इल्जामात में मतलूब था